सॉरी दोस्तों यार, ये साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है। मैं आपको सॉरी बोलता हूँ बैड साउंड क्वालिटी के लिए। प्लीज उसको आपके दिल में मत लगाना। मेरी इस मोबाइल इस ऐप की साउंड क्वालिटी जो है वो बहुत बैड है, इसलिए सॉरी। हर वीडियो में ऐसी साउंड क्वालिटी मिलेगी। मैं 100% ट्राई करूंगा कि अच्छी एक साउंड क्वालिटी मिले।